यूज योर फीट, यूज योर फीट। पैर आगे पीछे करो ना। जब आप रोल कर रहे, हाँ हाँ हाँ, गर्दन गर्दन नहीं छोड़ो, ऐसे रोल कर दो ताकि गर्दन छोटा आ रहा है। ब्रीदिंग में प्रॉब्लम है, बट आप ट्रेन के थ्रू अगर सांस ले सकते हो तो ये बताओ। हाँ सांस लो।